वेलकम टू आवर चैनल तूफान बच्चे। तो फ्रेंड्स, आज हम आए एक नई वीडियो के साथ जिसमें हम करेंगे छोले एंड भटूरा चैलेंज। देखिए फ्रेंड्स, मेरा भटूरा कितना गोल मटोल है, उसका पतला पापड़ जैसा है। इतनी बेइज्जती हम प्लान नहीं करते। फ्रेंड्स, हमारे भटूरे ठंडे हैं, इसलिए हम अपना चैलेंज शुरू करते हैं। इस चैलेंज में जो भी हारेगा उसे मिलेगी पनिशमेंट, और पनिशमेंट क्या होगी उसको देखने के लिए वीडियो देखना एंड तक। अगर आपने हमारी वीडियो को लाइक नहीं किया तो लाइक कीजिए और सब्सक्राइब करना ना भूलें। 3, 2, 1 गो। फ्रेंड्स, बहुत गर्म है ये और ये बहुत स्पाइसी है। फ्रेंड्स, मेरे तो फेवरेट है, तो मैं ही जीतूंगा। फ्रेंड्स, मेरे छोटे छोटे, इसके भी छोटे छोटे हैं, पर मेरे छोटे क्या है फ्रेंड्स? हाँ फ्रेंड, बहुत टेस्टी हैं। इनकी ये स्पाइसी भी है। फ्रेंड, जिसको भटूरे अच्छे लगते हो तो इस वीडियो को लाइक जरूर करना। देखिए मैंने फ्रेंड पनिशमेंट बहुत अच्छी सोची है। इसका जो रस है, जल्दी का चैलेंज चल रहा है। जीतूंगा तो मैं ही फ्रेंड। कैसे बोल रहे हैं? फ्रेंड्स, वीडियो को लाइक जरूर करना। प्लीज फ्रेंड। फ्रेंड्स, मेरा एक भटूरा खत्म हो गया है, मेरा दूसरा वाला चल रहा है। चला नहीं लिया है अभी तुमने। मैंने पनिशमेंट बहुत अच्छी सोची है इसके लिए। मैंने भी। फ्रेंड्स, मेरे भाई का भी एक ही बचा है भटूरा। बस फ्रेंड समझो खा ही गया। फ्रेंड्स, एकदम टक्कर का चल रहा है। प्लीज लाइक करना। बहुत मेहनत करके बनाई है हमने।
गया। बेचारा। वो तो बस इतने से आ गया, मैं बस 1 सेकंड का फर्क पड़ गया। अब ये सब छोड़, अब आते हैं फ्रेंड्स पनिशमेंट। पनिशमेंट होगी? नहीं होगी। ठीक है, क्या है पनिशमेंट? एक मिनट, तू ना उस दिन मुझे वो क्या कहते हैं फ्रॉक बनाया था ना, हाँ। आज मैं तुझे ये और बेटा नमक भी खवाया था मैंने तो। हाँ, देखिए फ्रेंड्स, ये काली मिर्च है, इसे काली मिर्च खानी है। पानी तो और- मिलेगा? नहीं, सिर्फ 8 है, 8 तुझे खानी है एक बार में। सिर्फ? बिल्कुल फ्रेंड्स ये बहुत चिड़पिड़ी होती है। एक बार में खा रही है, एक खा रही है। एक बार में? हाँ बेचारा। देख फ्रेंड्स आप भी देखिए जरा, ये कितनी सारी मुझे खवा रहा है, देखिए। फ्रेंड्स सबरी खा जा, सबरी आप करें ये मेरा बच्चा खाइए जल्दी से खाइए सबको सब। फ्रेंड्स सबको इसका इसका मिर्च वाला चेहरा देखना है ना, कोई देखना है तो इस वीडियो को लाइक कीजिए प्लीज, फ्रेंड्स सब्सक्राइब भी मेरा तो देखिए। बुरा हाल हो गया। चलेगा खा ली। अच्छे से खाने। अब पानी एक टाइम अभी चला है, अब पानी नहीं मिलेगा। ठीक है, तो फ्रेंड्स अगर आपको हमारी- चैलेंज अच्छा लगा हो तो इस वीडियो को लाइक कीजिए और सब्सक्राइब करना ना भूलिए। तब तक बाय। बाय।